अस्सलामुअलैकुम। तो रमज़ान आ रहा है, ये चना चाट आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा रमज़ान में। तो यहाँ पे मैंने काले चने को 10 से 12 घंटा भिगो ली थी। प्रेशर कुकर में इसको डाल देंगे पानी के साथ और नमक डालकर इसको जो है ना अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे। 2-3 विसिल आने के बाद लो फ्लेम पे रख लेंगे। इसके बाद जो है ना लिड खोलेंगे तो अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे मैंने चेक करती हूँ कितना सॉफ्ट हुआ है, और अब भिगो लेने से बहुत अच्छे से पक जाता है। तो इतना मैश करने से सॉफ्ट हो जाता है। इसका मसाला तैयार करेंगे। 1 चम्मच भर के धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चुटकी भर हल्दी डालेंगे और 1 चम्मच छोले मसाला डाल देंगे। पानी डालकर इसका घोल बना लेंगे। इसको आधे घंटे के लिए रख देंगे, या तो 10 से 15 मिनट रख सकते हैं इसको, जब तक ये जो है ना मसाला अच्छे से फूल जाएगा ऐसे भिगो कर रखने से। तो ये इस तरह से घोल बना ली हूँ मसाले का, इसको साइड में रख लेते हैं। 10-15 मिनट के बाद मैंने पैन ले ली हूँ, इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और हमने जो मसाला तैयार किया था उसको डाल देंगे। मसाले को भून लेंगे, लो फ्लेम पे अच्छे से पक जाएगा और इसका जो है ना स्मेल जो है ना कच्चापन खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑयल छोड़ने लगा था मसाला हमारा बहुत अच्छे से भून चुका था। और यहाँ पे फ्लेम को हाई करके अलट पलट के इसमें डाल देंगे उबला हुआ चना डाल देंगे। चने को मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पे इसको 5 मिनट तक कुक करेंगे मसाले के साथ, ताकि चना जो है मसाले के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और मसाले का फ्लेवर भी आ जाए चने में। तो यहाँ पे लो फ्लेम पे 5 मिनट कुक हो चुका था। इसको निकाल लेंगे एक बाउल में अच्छे से और 2 मिनट छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ा हल्का सा ठंडा हो जाए। इसमें डाल देंगे भुना हुआ पीनट, डाल देंगे मूंगफली, और यहाँ पे हरी मिर्च अपने हिसाब से देना है। बारीक कटा हुआ प्याज भर के देंगे, एक ककम्बर के कट करके देंगे, एक छोटे साइज का टमाटर डालती हूँ बारीक चॉप किया हुआ, और उबला हुआ आलू डाल देंगे 2। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और टेस्ट के हिसाब से नमक मैंने चने में दी थी तो यहाँ पे हम नमक हल्का सा डालेंगे और चाट मसाला डालेंगे, ब्लैक सॉल्ट भी डाल देंगे, और यहाँ पे जो है ना एक नींबू डाल दूंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये चटपटा सा चना चाट मसालेदार घर पे बनके तैयार है और इतने मज़े का बनता है ना, आप इसको रमज़ान में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाना। और यहाँ पे हमारा मज़ेदार सा चना चाट रेडी।